देखो डॉक्टर साहब ऐसे ही खांसते रहा तो पूरा दिन। कैसे खांसी ठीक कर दे तुम टेंशन ना लो, आज सारे को ऐसे इंजेक्शन लगाया जाए, जिंदगी भर खांसी खत्म हुई है। आओ। लेकिन एक सेकंड, तुम इसका पैर पकड़ो। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। पता हो जाए इतनी बुरी खांसी तो बांध कर रखने हो। सारे पैर में फैला, इंजेक्शन लगवाने या ना लगवाने, हम लेट होता है। पकड़ो सारे। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। भगवान क्या जुल्म है। सारी बात